अस्सलामुअलैकुम व्यूअर्स, वेलकम टू एमडी बर्ड्स एंड एनिमल यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज आपको लेके आए हैं जामा मस्जिद संडे कबूतर मार्केट। बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। और चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं सामने से हाँ ठीक। ये कबूतर दिखा रहा है भाई। भाई कौन सा कबूतर है भाई? ये काबरा है। काबरा कबूतर। कितने का है भाई ये? भाई ये 2000 रुपये। 2000 रुपये का। तो एक दो कबूतर और दिखा दोगे भाई अपने? ये कौन सा है भाई? भाई ये तुलसी सराजी है। तुलसी? हाँ भाई। ये क्या रेट के भाई? भाई ये है तुम्हारी 1500। 1500। अब नंबर देना चाहोगे अपना भाई? ठीक है, कोई अगर लेना चाहे तो चौक पे आके इनसे ले सकता है। ये भाई क्या नाम है भाई तुम्हारा? जुबैर भाई। जुबैर भाई है, ठीक है भाई। भाई क्या नाम है आपका? वो छोटू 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 भाई। भाई कबूतर दिखा रहे हैं अपने, दिखाइएगा भाई। ये कौन सा कबूतर है भाई? जब सब चांदी है। क्या रेट का है? 500 रुपये। 500 रुपये। इसमें कुछ कम बढ़ती हो जाएगा? ये फिक्स रेट है? नहीं, हो जाता है इसमें। हो जाता है। और एक और दिखा दो। ये कौन सा भाई? ये लाल जो गया। लाल जो, ये क्या रेट का? 300 रुपये। 300 रुपये का। नंबर देना चाहोगे अपना? चलो, कोई आए भाई तो इनसे कांटेक्ट करके ले सकता है। छोटू भाई हैं, ठीक है भाई। भाई ये बच रहा है ये सफ़ेद वाला। क्या वीडियो बना रहा है? ये बेच रहा हूँ। क्या रेट क्या भाई जो है तुम्हारे पास? कौन सा लोग है? खरीदना नहीं है, वीडियो में बताना है। वीडियो में बताना है। क्या रेट क्या है? रेट क्या है? 2500 रुपये के तीनों। तीनों 2500 रुपये के। कौन सी नस्ल के? पटेद और पटियाले। ठीक है। आपको भी ले लो भाई, इनका ले लो भाई। ये भाई हैं, अपने कबूतर दिखाएंगे। दिखाना भाई एक दो कबूतर अपने, कौन कौन से लाए हो? दे भाई, सफेद दिखा। कौन सा कबूतर है भाई ये भाई 1580। कितने का भाई? 700 रुपये। 700 रुपये। एक दो और दिखा दो। एक भाई खा दे भाई। ये देखो भाई, उंगली हटा दो। कितने का है ये भाई? 500 रुपये। ये भी मद्रासी है? हाँ जी। नंबर शेयर करना चाहोगे भाई? नंबर शेयर करना। व्हाट्सएप नंबर हेलो भाई। 9212 666 506। 506। ठीक है। एक और दिखा रहा है भाई। ये काला है। ये मद्रासी है? हाँ भाई। ये कितने का भाई? 700 रुपये। 700 रुपये। ठीक है भाई। तो भाई ये कबूतर आप बताओ कितने का हो सकता है? तो देखो 1500 रुपये का ही। क्या बात कर रहे हो भाई? कमेंट में बताओ कितने को होना चाहिए। पर दिखाओ पर। और ऐसे निकाल के फेंको तो उड़ने लगे। चलो ठीक है भाई। ये हमारे भाई ये दिखा रहा है कबूतर, देखो भाई। दिखाना एक दो कबूतर। ये कौन सा है भाई? ये सबस है। कितने का है? कम 500 रुपये का कबूतर है। इसके रेट मतलब फिक्स है, कम हो जाएंगे भी? नहीं, फिक्स है। फिक्स रेट है। 500 रुपये का आप दे रहे हो, 1000 रेट है इसका। अच्छा ठीक। इनके पास भाई ये देखो, आज जो है चौक बहुत बढ़िया लगा हुआ है। काफ़ी अच्छी पब्लिक आई हुई है और कबूतरों के रेट भी अच्छे हैं। आज 7 तारीख है भाई। आज तारीख पता नहीं क्या है, याद नहीं आ रही यार। जो भी है आज 7 या 8 होनी चाहिए। देखना तारीख को, देख लो यार। 8 तारीख है आज। तो काफ़ी अच्छा चौक है। ऐसे ही है, जब भी रेट अच्छा होता है तो आप आके चेक कर सकते हैं और ले सकते हैं। ये मुर्गे भी बिक रहे हैं यहाँ पे। मुर्गे भी देख लो। 2000 रुपये का। कौन सा है? असील के मुर्गे मिलेंगे। ये असील बता रहे हैं 2000 रुपये का, काला वाला। ये देखो जी, इतना बढ़िया मुर्गा है भाई।
कितने का है? किसका है? 2000 का सील है ना, सील का। और मुर्गियाँ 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 कितने की भाई? वो भी नहीं किया है। मुर्गियाँ कितने मुर्गियाँ? भाई 2000 रुपये मांग रहे हो दोनों के 2000। वो मुर्गियाँ यहाँ पे काफ़ी बिना होती हैं। बर्तन का मुर्गा। हैं बिना गर्दन के, वो गर्दन छुपा रखी है कि ताकि लड़े नहीं। तो आप यहाँ पे मुर्गियाँ और तोते कबूतर वगैरह सब ले सकते हैं संडे को आगे। तो वीडियो आपको हमने छोटी सी बनाई है, बाकी कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताएं, और फिर आएंगे कभी तो ज़रूर बनाएंगे वीडियो। तो चलते हैं आप। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।